दोस्तों हम बात करते हैं लिस्टर की नेक्स्ट सीरीज़ के बारे में, जो है हमारे पास AD212 LED फ्लड लाइट। ये हमारे पास हेक्सा 360 सीरीज़ में अवेलेबल है। इसमें बेसिकली हमारे पास 2 टाइप के कलर अवेलेबल हैं, CW और WW। ये बेसिकली जो है 3 टाइप की वाटेज में हमारे पास अवेलेबल है, 30 वाट, 50 वाट और 100 वाट। इसमें जो हमने पावर फैक्टर यूज़ किया है वो 0.9 हाई पावर फैक्टर यूज़ किया है। जो इसका सर्ज प्रोटेक्शन है वो 30 वाट के लिए जो है 4 kV सर्ज प्रोटेक्शन है, 50 वाट 100 वाट के लिए 6 kV सर्ज प्रोटेक्शन है। जो इसका विद स्टैंड वोल्टेज है वो 440 VAC विद स्टैंड वोल्टेज है। जो इसका IP रेटिंग हमने यूज़ किया है वो IP66 है। जो इसका ल्यूमेन पर वाट है वो 110 ल्यूमेन पर वाट है। और जो इसकी बॉडी है वो एल्यूमिनियम बॉडी है। जो इसका बर्निंग आवर्स है वो 50,000 बर्निंग आवर्स है।